So here comes the first question on your screen. आसान से स्टार्ट करता हूं, ठीक है? There is a right angle triangle. There is right angle triangle. और ये right angle triangle जो है आपका, so you draw three semicircles, right, on the same side of this triangle. Same side पे तीन semicircles draw करेंगे. One semicircle will be like this. Another will be like this, okay. And third one will be like this, okay. Here three different, you know, sides are the diameters. Did you understand that? Yes, sir. Now you have to find the area of this shaded region. If this is your 5, this is your 12, this is your 13. आई नो जिनको आता है वो बहुत जल्दी से कर देंगे, बाकी लोग ट्राई करें. दिस इज द फर्स्ट क्वेश्चन. जिनके लिए नया क्वेश्चन है, ट्राई इट होल हार्टेडली. फॉरगेट अबाउट कुछ लोगों को आता है या नहीं आता है, वो आप चिंता में नहीं जाइए, आप अपना काम करिए. Find the area of the shaded region. Quick, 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 quick. Okay, guys, now let us see this thing. So the area of this circle, this, let me call it as 1, this 2, and this 3. Area of this semicircle is equal to 1 by 2 pi r square. R is what? 12 by 2 ka whole square, right? And the area of this circle, this one, is 1 by 2 pi 5 by 2, you know, square, plus area of the triangle, which is equal to 1 by 2 into 5 into 12. Minus area of this portion, which is 1 by 2 pi, you know, 13 by 2 whole square. So if we see all this, this will go away with each other because of the Pythagoras theorem, because 12 square plus 5 square is equal to 13 square. So this will become 0. So this is equal to area of the triangle. So shaded region is equal to area of the triangle, area of the triangle. Did you get it, everyone? And this is true for right angle triangle, because in right angle triangle, this angle will be 90 degree. And from here, you can very well draw this, what we call it as radius. Or ye wala jo hai, semicircle ke andar bani hui har ek triangle kya hoti hai? Right angle triangle hoti hai. And this is a real CAT question. It's a real CAT question, guys. So I hope everyone got it. Okay, question aur deta hun. Second question, dhyan se kijiyega beta. We have a square. एंड उसके मिड पॉइंट्स को ज्वाइन करके हमने क्या बनाया, एक और स्क्वायर बना लिया. फिर क्या किया, उसके जो स्क्वायर है उसके अंदर एक सर्कल बना दिया, और उस सर्कल के अंदर एक इक्विलेटरल ट्रायंगल बना दिया. ठीक हो गया भाई? देयर इज इक्विलेटरल ट्रायंगल इनसाइड दैट. ठीक है? सो यू हैव टू फाइंड द एरिया ऑफ दिस इक्विलेटरल ट्रायंगल. The side, outer side is A. Your time starts now. Outer side is A. Find the area. You can take A is equal to 14. Just for your convenience. Those who want to. Ye do question ho jayenge. 2A and 2B. Ek mein A leke karo. Ek mein A 14 leke karo. Fatafat.
1 minute. Very good. फटाफट फटाफट, किसी ने भी आंसर नहीं दिया अभी तक। सारा नजला खांसी जुकाम दूर हो जाएगा ये क्वेश्चन करने से, बिकॉज दिस क्वेश्चन कंटेन ऑलमोस्ट ऑल द कॉन्सेप्ट्स ऑफ एम्बेडेड फिगर। Let us see how we can do this question. इस क्वेश्चन को कैसे कर सकते हैं हम, देखते हैं भाई सब। So, देखो इस क्वेश्चन में क्या है भाई आपका, can you see this question? If this is A, how much this is going to be? A by two. Root 2 बेटा, हाफ थोड़ी होएगी, एरिया हाफ होता है, साइड थोड़ी हाफ होती है। बोलो yes, a by root 2, so the radius is going to be a by 2 root 2. Yes sir. Yes. Radius is half of side. बोलo yes sir. Now this radius is going to be capital R of this circle. Yes, sir. So we know capital R is equal to root 3 by, side by root 3. Yes, we know this relation. Yes, sir. So if you know this relation, so you know R is equal to this, right? So what will be S equal to? A into root 3 upon 2 root 2. Now, I know you all know into square into root 3 by 4. So, this is 3 root 3 upon 32. A square. That's it. Right? Yes, sir. So, ye to is tarah ka question karne se aapke bahut sare funde clear ho gaye. Ek to ye funda bahut kaam aata hai hame. What is R equal to S upon root 3 in an equilateral triangle, obviously. Small r is equal to S upon 2 root 3. Two root. And altitude is equal to root 3 by 2 S. Right. So, ye basic cheeze hai bhai, ye to sabko aani chahiye. This is a relationship of triangle and a circle. Triangle and a circle. Aur square usme kya hota hai? Square usme humne dekha hai ki bhai, square to square jo area hai, square to square area half ho jata hai, aur circle to circle area half ho jata hai. In case of a rectangle, triangle to circle to triangle, area 1/4 हो जाता है. Yes, no? Yes. In case of a hexagon, area 4:3 रहता है. 4:3, yes sir. Hexagon to hexagon and circle to circle. यही important है, इसके बिना कुछ और आएगा नहीं. आएगा तो मौके पे देख लेंगे भाई क्या आ रहा है आपका. ठीक है? Yes sir. Okay, here comes, this is the question number 3. क्वेश्चन नंबर 3 बेटा जी क्या कहता है आपके लिए? क्वेश्चन नंबर 3 कहता है कि एक स्क्वायर है, ठीक है, एक सर्कल है और उसके बाहर में हमने एक स्क्वायर ड्रॉ किया. ठीक है, कैन वी ड्रॉ दैट स्क्वायर? यस. तो यहां पे एक पॉइंट है, देयर इज ए पॉइंट पी, हियर इज ए पॉइंट पी. ठीक है, this distance is 2 and this distance is 9, right? Yes, no? Yes, sir. Yes, sir. Find the radius of circle. Ye A part ho gaya, B area of circle, C area of square, D area of shaded region. कुछ भी हो सकता है ये, उस तो बाद में अलग क्वेश्चन हो जाएगा. समझ आया ना? So these are the derived questions. Are you getting?
बेसिकली अगर आपको आर पता चल जाए तो सारी कहानी हो जाएगी फटाफट. गिव मी द आंसर. योर टाइम स्टार्ट्स नाउ. टू मिनट्स अप. सो इस क्वेश्चन को मेरे पास अरिंदम खान का आंसर आया है जो कि सही है. शाश्वत दीक्षित का आंसर सही आ गया और किसी का भी आंसर सही नहीं आया अभी तक. 100 लोगों में से सिर्फ 2 ही लोगों ने आंसर सही दिया है. और इसमें पाइथागोरस थ्योरम लगनी है मेरा राजा. कोई भी मेरा जो रेडियस जाएगा वो ऐसे जाएगा. ठीक हो गया? बोलो कहीं से. यस सर. तो इसको ऐसे रेडियस बन गया. ये भी हमारा रेडियस हो गया यहां से. और इसका यहां पे एक और लाइन ड्रॉ कर लो. एक और लाइन ड्रॉ कर लेते हैं. ठीक है. सो कैन यू टेल मी दिस लेंथ आर. Yes. R-9. R-2. बस इतनी सी कहानी है यार. और ये इसके जैसा क्वेश्चन कैट में आया हुआ है. ठीक है. ऑलमोस्ट डिट्टो क्वेश्चन अपीयर्ड इन कैट. R² = R-9² + R-2² अगर आपको ट्रिपलेट आते हैं आप सीधा वहां से भी लगा सकते हैं. नहीं आते हैं तो कोई बात नहीं. R² + 81 - 18R +R² - +4 - 4R. ठीक हो गया बेटा. R² गया और ये आ गया R² - 18R + 85 = 0. तो -22R. क्या हो गया? हमने -22 क्यों कर दिया? अच्छा ये -4R. सॉरी -22R. ये 4R तो नीचे रह गया था. -22 17 और 5 आ जाएगा. R = 5 और R = 17. R 5 हो नहीं सकता क्योंकि ऑलरेडी ये 9 है. सो विल टेक R = 17. आंसर आ गया भाई. कितना बड़ा क्वेश्चन है ये. इतना बड़ा क्वेश्चन है क्या कि 2 ही लोग आंसर करेंगे 100 में से. ठीक है. समझो थिंग्स. और ये पिछले साल का आया हुआ क्वेश्चन है. ठीक है. तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को अच्छे तरीके से लगा लेना है आपने. ठीक है. उसी में से जो कॉन्सेप्ट है दे आर मोर देन एनफ फॉर यू टू यू नो आपको घुमाने के लिए वो काफी रहते हैं. उससे ज्यादा उनको करने की जरूरत है नहीं. ठीक है. चलो एक और कॉन्सेप्ट देता हूं. फोर्थ क्वेश्चन. एक क्यूब है. क्यूब ऑफ साइड 10 सेंटीमीटर. क्यूब ऑफ साइड. ठीक है. आपने को पता होगा मैंने आपको क्वेश्चन करवाया था यहां से लेके यहां पहुंचने का रास्ता क्या है. यस सर. यस सर. क्या था? 10√5. मतलब √5 नहीं बेटा जी. √3 है तो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस हो जाएगा. वो तो एरियल रूट हो जाएगा. एरियल रूट विल बी √3a. डायगोनल हो जाएगा. एरियल रूट बोलते हैं उसको. ये जो फिजिकल डिस्टेंस है अलोंग द एजेस दैट विल बी 30. बट जो शॉर्टेस्ट होगा अलोंग द सरफेस वो ऐसे जाएगा. यहां से आप यहां जाएंगे और यहां से यहां जाएंगे. तो ये बॉक्स ओपन करके आ जाता है आंसर 10√5 आ जाता है. यस सर.
ठीक हो गया, ये करवाया हुआ है बहुत डिटेल में करवाया मैंने, आपने नहीं किया तो फिर भाई आपकी नलायकी। अब मेरा क्वेश्चन ये है कि बंदे को यहां नहीं पहुंचना है, ए पॉइंट से ई पॉइंट पहुंचना है, ठीक है, ए टू ई, व्हाट विल बी द डिस्टेंस इन टर्म्स ऑफ ए, फटाफट। सर ई जो है वो मिड पॉइंट है, ई इज द मिड पॉइंट ऑफ दिस लेंथ, ऑपोजिट कॉर्नर से ई डिस्टेंस दूर पहुंचना है, हाफ है ये, ई इज द मिड पॉइंट ऑफ लेट अस से बी सी, फटाफट। सर 2 मिनट्स अप, 2 मिनट्स अप। देखो भाई ये ए हो गया, ये ए हो गया, ये ए बाय टू हो गया। जब आप बॉक्स ओपन करेंगे, क्या करेंगे, बॉक्स ओपन, बॉक्स ओपन वाला फंडा लगता है ना इसमें, ठीक है, तो बॉक्स ओपन करके आप क्या देखेंगे कि यहां तक पहुंचना है हमें, सो इसको खोल लीजिए, सो आपका जो डिस्टेंस लगेगा कितना लगेगा, रूट 17 ए बाई टू, कितना कितना आएगा, एक साइड कितना आएगा, दूसरी साइड कितना, एक साइड 2a और a बाय 2, a बाय 2 आएगा, एक साइड आएगा 2a और एक साइड आ जाएगा a बाय 2, ठीक है। बेसिकली उसने यहां से यहां जाना है, ठीक हो गया, और फिर यहां से यहां बीच में से कहीं कहीं से जाना है, ऐसे हो गया। यस सर, सो इसको हम अगर इरेज कर दें यहां से, ये वाला इरेज कर देते हैं, नहीं इतना नहीं इरेज करना, तो ये डिस्टेंस क्या ये दोनों सेम आएंगे, एफ एफ पे पहुंचना और ई पे पहुंचना, विल दैट बी सेम, नो सर, देख लो सेम होगा, अगर दोनों में डिफरेंस है खूब होगा तो सेम होगा सर। देखो क्यूब है, सेम आएंगे सर पक्का, सर अगर ई और एफ दोनों मिड पॉइंट्स हैं तो पक्का, दोनों मिड पॉइंट हैं, दोनों मिड पॉइंट सर, ए से एफ जाएंगे तो भी इस साइड ए की साइड से दूर है और ए से ई जाएंगे तो नीचे वाली साइड से दूर है, तो सेम डिस्टेंस ही जाएगा। चलो आपकी जानकारी के लिए बता दें ये दोनों सेम नहीं आएंगे, तो साइड्स डिफरेंट आ रही है ना, उसमें 3a/2 3a/2 है, क्योंकि अगर हम इधर से जाएंगे लेट अस से शॉर्टेस्ट डिस्टेंस जो है इसका, ठीक है, सो इफ यू मीट इट फ्रॉम हियर, यहां से इसको आप मीट कराते हैं तो ये 1.5 हो जाता है और ये 1 हो जाता है, yes. ठीक हो गया, yes, sir. 1.5 एंड 1, ठीक है, समझ आया या नहीं आया, यस सर, सो ये 1.5 और 1 और दूसरा बनता है आपका 0.5 और 2, यस yes. इस केस में ये बन जाएगा 2.251 रूट ए और इस साइड में बन जाएगा ये 4.25 रूट इंटू ए, समझ आया, yes, no, sir. Sir, sir, sir,
देखो हमने टू एंड हाफ डिस्टेंस ट्रेवल करना है अगर हम एज के अकॉर्डिंगली चले. इसको ना शेडिंग में ठीक बनाता हूं थोड़ी सी, एक मिनट, सो दैट इट इज क्लियरली विजिबल टू यू ऑल. हमारे को जो डिस्टेंस ट्रेवल करना है ना वो ढाई डिस्टेंस ट्रेवल करने हैं लेंथ वाइज. ये थोड़ा अब क्यूब लगेगा, इल्यूजन नहीं आएगा. पहले बीच में ना इल्यूजन आ जाता है, वो नजर आना बंद हो जाता है. ठीक है, बोलो भाई, इज इट क्लियर नाउ? यस सर. तो आपने कहां से कहां जाना है? ए से ई जाना है. यस सर. सो ए टू ई जाने के दो तरीके हैं. एक तो आप वाया ये वाली रोड से जाएंगे, मतलब इट्स लाइक वन इज दिस, यू गो इट लाइक दिस, राइट? यहाँ से मतलब नॉट एग्जैक्टली मिड पॉइंट, खोल के इसको जहां भी आएगा वहां पे जाएंगे आप. ठीक है, मिड पॉइंट से थोड़ा इधर आ जाएगा. बॉक्स खोलना है ना आपने? यस सर. बॉक्स दो तरीके से खुल सकता है, ये वाला बॉक्स ओपन हो सकता है, एक ये वाला बॉक्स ओपन हो सकता है. ये वाला इधर बॉक्स ओपन होगा, ऐसा लंबा हो जाएगा ना ये. यस सर. सो इट विल कम हियर. ठीक है सर. जी सर. दिस इज द डिस्टेंस, डिड यू अंडरस्टैंड दैट? यस. और अगर इधर ओपन करोगे, ऐसे ओपन करोगे तो यहां आ गया. सो दिस इज द डिस्टेंस. यस सर. ठीक है, सो दिस इज वन लेंथ एंड दिस इज 1.5 लेंथ. हो गया? हाँ जी सर. अब अगर यहाँ पे पहुंचना है, F पे पहुंचना है आपको, सो द बॉक्स विल ओपन लाइक दिस, ऊपर को ओपन हो जाएगा. ठीक है, या इसको ऐसे ओपन कर दोगे. ठीक है, सो व्हेन यू विल ओपन इट हियर, सो व्हाट यू विल गेट इज यू विल गेट टू लेंथ एंड अ हाफ लेंथ. ठीक है, टू लेंथ एंड अ हाफ लेंथ. ये बॉक्स इधर ओपन होगा, तो दिस इज ए F पॉइंट. समझ आया? यस सर. जब ये मैंने फेस ओपन कर दिया, ये वाला फेस है. ठीक है, सो इस फेस पे इफ यू आर रीचिंग हेयर, सो यू रीच लाइक दिस. इफ यू रीच हेयर, यू रीच लाइक दिस. तो यहां पहुंचने के फिजिक मतलब लीनियरली तो 2.5 इधर है, 2.5 इधर है, बट हियर यू हैव कवर्ड 1 एंड 1.5, हियर यू हैव कवर्ड 2 एंड 0.5. यस सर. F5 का आंसर आएगा आपका, जो आप बोल रहे थे, रूट 17 बाय 2 ए. ठीक है, वेयर एज दिस इज गोइंग टू बी योर रूट 13 अपॉन 2 ए. ओके सर, हम इस केस में से दोनों तरीके से नहीं देख सकते? अगर हम F वाली जो साइड है सर, उसको लेफ्ट साइड पर ओपन करते हैं, तो वो भी तो 1.5 और 1 का केस नहीं बनेगा? यस सर. F को अगर आप लेफ्ट साइड ओपन करते हैं, एक मिनट, हम सारा क्लियर कर देते हैं. जैसे E पे जाने के लिए राइट साइड से ओपन कर ले और F पे जाने के लिए लेफ्ट साइड से ओपन कर ले. अच्छा, ये इसको अगर हम इधर को ओपन कर देंगे, इधर को, हाँ जी सर, ऐसा ओपन कर देंगे, तो ये 1.5 आ जाएगा. तो डेफिनेटली ये वाला जो रहेगा 1.5 रहेगा, ये 1 रहेगा, तो इसका भी 13 रूट 13 बाय 4 आ जाएगा, बाय 2 आ जाएगा. डिपेंड करता है आप ओपन किधर को कर रहे हैं. ठीक है ना, सो ऑब्वियसली यू विल फाइंड द शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, सो शॉर्टेस्ट विल कम लाइक दिस. ठीक है,
ये कल ही मेरे दिमाग में आया, व्हेन आई वाज थिंकिंग अबाउट द क्वेश्चंस, नो आई सेड कि भाई ये वाला तो करा दिया हमने, ये तो अब रट्टा मार लिया लोगों ने सबने, नहीं समझे? बोलो जी सर। यहां से यहां जाने वाला तो अब पता चल गया ना, गली गली में शोर है कि ये रूट फाइव है, ठीक है। अब यहां वाला देखो क्या कहानी बनती है, ठीक है। इसमें आपने देखा जैसे कि दो कहानी बन गई इसमें, ठीक हो गया मिड पॉइंट पे आने के लिए। यस सर। ए रूट 13 बाय 2 आ गया ये आपका, ठीक हो गया। चलो कैन वी मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। यस सर। चलिए क्वेश्चन नंबर 5। देयर इज ए कोन, कोन के अंदर एक बॉल है, स्फेरिकल बॉल है, उसका रेडियस है 25 सेंटीमीटर, ठीक है। फिर उसके नीचे बची जगह में एक और बॉल डाली और उसके नीचे एक और बॉल है, ठीक है, इसका रेडियस है 10 सेंटीमीटर। फाइंड द रेडियस ऑफ दिस बॉल। थर्ड बॉल, फटाफट सर कोन का कोई रेडियस और हाइट नहीं दिया हुआ, कुछ नहीं दिया हुआ, नथिंग इज गिवन। आई थिंक इट इज 4। तुक्का नहीं मारना है देखो भाई। यस सर। हाउ यू गॉट द आंसर अतुल भाई? 40% हो रहा है आई गेस। तो वही रिलेशन छोटी वाली बॉल में लगेगा तो उसकी वजह से 4 हो जाएगा। Why? चलो ऐसा कर लेते हैं, दिस इज R1, दिस इज R2, दिस इज R3। फाइंड द रिलेशनशिप बिटवीन R1, R2 एंड R3। ये भी ठीक है, कितना टाइम हो गया भाई? 2 मिनट्स हो गए। 2 मिनट्स हो गया। चल इसको थिंक इट लाइक अ 2D शेप, हाँ, क्रॉस सेक्शन से देखते हैं तो ये नजर आ रहा है, ये दिस इज, कैन यू सी दिस? सो क्या ये सिमिलर ट्रायंगल्स बनेंगी तीनों? यस सर। तीनों सिमिलर ट्रायंगल हो जाएंगे। सो तीनों अगर सिमिलर ट्रायंगल होंगी सो इनका जो ये वाला डिस्टेंस है, दिस एंड दिस, दिस विल बी प्रोपोर्शनल। बोलो। यस सर। तो इसको अगर हम सॉल्व करेंगे, इसको एक मिनट, नहीं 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 ऐसा नहीं करना, इसको अगर आप देखेंगे यहां से पैरेलल ड्रॉ कर लो लाइन, यहां से पैरेलल ड्रॉ कर लो, ठीक है। सो दिस डिस्टेंस इज व्हाट? R1 प्लस R2। यस यस नो। एंड दिस डिस्टेंस इज व्हाट? 25। R1 माइनस R2। यस नो। Yes, अब इसमें देखो, ये वाली ट्रायंगल में देखो, R2 प्लस R3 डिवाइड बाय
R2 minus R3 बेटा ये वाली ट्रायंगल, ये R3 है ये वाला. हाँ यस सर. डिस्टेंसेस यस यस सर. ठीक है बस अब इस पे लगा दो आप, इसको सॉल्व कर लो. इसको डिविडेंडो कॉम्पिटेंडो से भी कर सकते हो और सिंपल तरीके से भी कर सकते हो. R1 upon R2 is equal to R2 upon R3 और R2 square is equal to yes और they are in a proportion GP geometric proportion. ठीक है एक बार रिपीट कर लो सर, ये कैसे लिखे आपने आगे? ये बेटा डिविडेंडो कॉम्पिटेंडो लगाया. ठीक है बाकी ये तो हो गया मैथमेटिकल फॉर्मूला. मैं आपको देसी फॉर्मूला बताता हूं. ठीक है लेट अस अज्यूम इट टू बी एन इनफाइनाइट कोन. कैन वी अज्यूम इट टू बी एन इनफाइनाइट कोन? यस सर. इफ यू कट इट फ्रॉम एनीवेयर टू एनी टू क्यूब्स, एनी टू बॉल्स, दे विल ऑल हैव सेम रिलेशन, शुडंट दे? बस वही आंसर आ गया. कौन है ना, कौन सिमिलर रहती है ना, कहीं से भी कट करेंगे सेम रहेगी, सिमिलरिटी थ्योरम लग जाएगी. यस सर. तो जो इसका और इसका जो रिलेशन है वो इसका और इसका रिलेशन है. इट मींस दे आर इन ए जीपी राइट. इसकी और इसकी जो रेशियो है वही इसकी इसकी रेशियो है. सिंपल आ गया. अदरवाइज आई हैव प्रूव्ड आल्सो. ठीक हो गया? यस सर. ओके नेक्स्ट क्वेश्चन लिखाऊं? क्वेश्चन नंबर 6 फोर है सर आंसर इसको. हाँ बेटा 4 आ जाएगा. 25 अपॉन 10 इज इक्वल टू 10 अपॉन एक्स. 4 आ गया. एक आपका स्क्वायर है, नहीं राइट एंगल ट्रायंगल है, उसका वैल्यू है 30 एंड 40. तीसरी साइड में लिख नहीं रहा, बस आपको खुद पता ही है, आप जानी जान लोग हैं. 50 है. सो इट इज रोटेटेड अराउंड हाइपोटेन्यूस. ठीक है. फाइंड द वॉल्यूम ऑफ शेप दस जनरेटेड. ठीक हो गया. हाइपोटेन्यूस के अराउंड इसको रोटेट किया गया, गोल गोल घुमाया गया. सर 2 मिनट्स अप. 2 मिनट्स अप सर. 1 मिनट और ले लो. 1 मिनट और ले लो. सर बोनस मिनट अप. ओके चलो जी. तो जो हमारी शेप है वो क्या है? 30, 40, 50 है. तो कुछ ऐसे ऐसे रोटेट करेगी. ठीक हो गया.
दो कोन बन जाएंगे, देयर विल बी टू कोन्स. यस सर. यस सर. दिस इज, यू नो हाउ मच इज दिस, 40. यस सर. दिस इज 30. सो ये वाला जो पार्ट है आपका डांस ट्रायंगल से निकल आएगा, 30 × 40/20. हाउ मच इज दैट, 30 × 40/15, 24. तो ये वाला 24 आ गया, राइट? बोलो. यस सर. ये वाला कितना आ जाएगा, 5, 3 and 8, 8×5, 8×36. No, 32 or 18 आ जाएगा. ये 18 आ जाएगा. Now the volume of this is 1/3 pi r² 24² × 32, right? Yes. Plus 24² × 18. So 1/3 pi 24² × 50. Bolo. Yes, sir. Yes, sir. So it will become 1/3 × pi × 960 किया है तुमने सर 960 टाइप करने में गलती किया ठीक है 9600 पाई. तो अब अगर इसको देखें, इसको देखें अगर हम, सो अब इसको स्टैंडर्डाइज करने की कोशिश करोगे अगर आप, तो देखो क्या बनता है आपका, ये 1/3 तो वही आ रहा है, पाई तो वही आ रहा है, आर स्क्वायर, आर कहां से आ रहा है, दिस इज ए इंटू बी अपॉन सी का होल स्क्वायर इंटू सी. यस नो? यस सर. सो दिस कम्स 1/3 pi ए इंटू बी अपॉन सी का ऊपर वाले का स्क्वायर. Isn't it? Yes, sir. Yes, sir. बन गया ना, तो ये हो गया 1200 × 1200/50 × 1/3, 40 आ गया और ये 24 आ गया. बोलो. समझ आया भाई, नहीं आया? यस सर. ठीक, अब एक डिफिकल्ट क्वेश्चन देता हूं, एग्जाम में नहीं आएगा, घर के लिए देता हूं, कि राहुल भैया हैं, उनके पास एक मोबाइल है, राहुल भैया के पास क्या है, एक मोबाइल मोबाइल है, और वो मोबाइल ऐसा है 3 inch by 4 inch, ठीक है? तो उन्होंने मोबाइल के इस कंधे को और इस कंधे को एक धागे से बांध दिया, ऐसे खींच के, ठीक है? बोलो. यस सर. और गोल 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 घुमा दिया, ठीक हो गया? यस सर. तो जो शेप बनेगी उसका वॉल्यूम क्या होगा, घर के लिए क्वेश्चन है ये, आराम से करना, एग्जाम में आएगा तो बहुत टाइम खा जाएगा, बट इससे काफी फंडे क्लियर हो जाएंगे. एंड सेंड द आंसर इन द चैट बॉक्स और योर कमेंट सेक्शन में इसका आंसर दे, ठीक हो गया? चले आगे. यस. क्वेश्चन नंबर 8. एक सॉलिड स्फीयर है, ठीक है, सॉलिड स्फीयर है, इट इज कट इन टू 12 पीसेस, ईच ऑफ सेम शेप एंड साइज, ठीक है?
percentage increase in surface area. Easy question. Percentage increase in surface area. Fatafat, only 8 has answered. 2 minutes up. 2 minutes up. Dekho, existing surface area is 4 pi r square. Every piece comes out with 1 pi r square extra area. So 12 pieces will add 12 pi r square. The new area will become 16 pi r square. The increase is equal to 300%. ठीक है? ये ध्यान से कर लेना, ये काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो भी एक कट होता है ऐसे कट करके ना एक ऐसी शेप बन जाती है. ठीक हो गया? तो ये वाला जो एरिया है ये नया आया. वाटरमेलन खाते हो ना, वाटरमेलन का पिक्चर देखा है फिल्मों में, पाई आर स्क्वायर एक्स्ट्रा आ जाता है. हाँ, तो हाफ पाई आर स्क्वायर इधर एक्स्ट्रा आ जाता है और हाफ पाई आर स्क्वायर इधर साइड एक्स्ट्रा आ जाता है, तो टोटल पाई आर स्क्वायर नया एरिया नजर आ जाता है आपको. ठीक है, चलो एक मजेदार क्वेश्चन कराता हूं, थोड़े ज्यादा मजेदार है. ये एक पिंजरा है. क्या है? एक पिंजरा. चलो इसको डिलीट कर दो. केज, केज समझते हैं, जिसमें उसको रखते हैं. ऐसा मान लो. ठीक है, सो ये सेंटर में एक चीटी है. चीटी समझते हैं? Yes, वो बेचारी चलती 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 यहां गई, यहां से वो यहां गई ऊपर. ठीक है, और यहां पहुंची थी, यहां से गिर के फिर अपने आप जगह नीचे आ गई. ठीक हो गया? Yes, sir. इस पूरी प्रोसेस में उसने 482 सेंटीमीटर डिस्टेंस ट्रेवल किया. कितना? 482. इस केज का वॉल्यूम बताइए क्या है. सर ये हेमिस्फीयर है ना, एलिप्टिकल जी नहीं, नहीं बिल्कुल हेमिस्फीयर है. ये हेमिस्फेरिकल बाउल है, या ऐसा कह सकते हैं एक कटोरी है. आपको एक चीटी मिली हमारे राहुल भैया को, उन्होंने चीटी पे ऐसे डाल दिया और उसके टॉप पे ऐसे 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 चीनी लगा दी थोड़ी सी और चीटी को उल्टा कर दिया, तो चीनी ऐसे गई चीटी और यहां खाई और नीचे फिर गिर गई. ठीक है, तो चीटी ने 482 डिस्टेंस ट्रेवल किया. ठीक है,
तो रेडियस इसका वॉल्यूम बताइए. क्वेश्चन नंबर 9. हाँ जी बोलो, जब टाइम अप हो जाए बताइए मेरे को. Let me know when time is up. Yes, sir. Sir, 2 minutes up. कितनी जल्दी दिन ढलते हैं, अच्छा तो हम चलते हैं. This will be R by 2. ठीक हो गया? बोलो. Yes, sir. 22 by 7 R plus R plus R. By 2 भी आएगा. ठीक है? Yes. This is equal to 482. So, 11 by 7 हो गया. 25 by 7 R हो गया. हाँ, sir. तो R is equal to? 135. 482 into 7 divided by 25. 135. Exact आ रहा है, approximate आ रहा है? Sir, 134.96 है exact. तो we can say 135. तो volume क्या हो जाएगा? 1/3? नहीं, 2/ ये होता है. 2/3. 2/3 pi r 3. Cube. 135 का cube. Cube. Answer आ जाएगा. ठीक हो गया भाई? Yes, sir. ठीक है, तो इसको कैसे भी कर सकते हैं, इसको मतलब बात समझने की है, उसके बाद तो कुछ भी नहीं है. ठीक हो गया सर? हमने प्लस आर प्लस आर क्यों किया? ये डिस्टेंस ये है, ये हाइट है, ऊपर से ना चीटी नीचे. सर सीधा नहीं होता पाई आर बाय 2 इज इक्वल टू 482. सर मैंने भी यही किया था, पाई आर 2 इज इक्वल टू 4 पाई आर बाय 2. ये थोड़ी 482 है, टोटल डिस्टेंस 482 है ना, यहाँ से यहाँ गई, फिर ऊपर गई, फिर नीचे गिर गई. सर ये क्वाड्रेंट हो जाएगा क्या? एक क्वाड्रेंट मान सकते हैं इसको? नहीं, क्वाड्रेंट क्यों मानना है यार, स्फेरिकल है ना, समझने की कोशिश करो. दिस विल बी अलोंग द सर्कल. ठीक है, ज्यादा क्या हो सकते है, एक यहाँ रख दिया, एक चीटी यहाँ पे है और एक बॉक्स यहाँ रख दिया, एक यहाँ रख दिया, दो एक यहाँ रख दिया, एक यहाँ रख दिया, एक यहाँ रख दिया, ये ज्यादा मजेदार. मैं 6-5 रख देता हूं. ठीक है ना? ठीक है, बोलो. यस सर. ये पांचों पिक करने हैं उसको. नाउ द टेल मी द डिस्टेंस. ठीक हो गया क्वेश्चन? यहां से चल के यहीं वापिस आना है चीटी को सेंटर से. ठीक है, और पांचों शुगर क्यूब्स पिक करने हैं उसने. ठीक है, फाइंड द मिनिमम डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय हर इन टर्म्स ऑफ आर. हो सकता है क्वेश्चन? यस सर. ठीक है, चलो नेक्स्ट. ठीक है, शी कैन ट्रेवल अलोंग द सरफेस राइट, बट शी कैन नॉट ट्रेवल इन एयर. ठीक हो गया, हवा में नहीं उड़ सकती है चींटी. कहां जा सकती है? सरफेस पे. 10th क्वेश्चन फ्रॉम टुडेज क्लास, अगेन मस्ट डू क्वेश्चन. एक स्क्वायर शीट है ऑफ साइड 24 सेंटीमीटर. ठीक है, यहां से ये कट करके क्या बनाना है? ओपन बॉक्स बनाना है. ठीक है, फाइंड द मैक्सिमम पॉसिबल वॉल्यूम ऑफ दिस बॉक्स.
ठीक हो गया भाई? यस सर। मैक्सिमम पॉसिबल वॉल्यूम ऑफ दिस बॉक्स। Two minutes up. दो मिनट हो गए पूरे, किसी का आंसर आया कोई? तान्या शाह कैसे आया आपका आंसर? हरप्रीत सिंह कैसे आया भाई आपका आंसर? सर बेसिकली दो तीन पहले वैल्यूज दिए, मतलब पहले दो यूनिट का दोनों साइड से काटा तो बीच में 20 का बचता है तो 20 into 20 और जो हाइट होगी बॉक्स की दैट विल बिकम 2 सो दैट्स 800 फिर तीन का किया, चार का किया और फिर पांच का किया तो इट इज मैक्सिमाइजिंग एट 4 सो व्हेन यू 18 into 3 देन द वॉल्यूम इज 972 बट व्हेन यू टेक 4 यूनिट्स देन इट इज 16 into 16 इट इज 14 into 14 into 5 देन द वॉल्यूम इज 980 Okay, so this is a very quick, easiest approach to this question. Second approach can be you take it as x, this is as x, right? Samajh aaya? So what you see is this will be 24 minus 2x ka whole square into x is equal to maximum. Theek hai? Bolo bhai. Yes, sir. इसको डिफरेंशिएट कर दो बार, ठीक है? पहले वाला पॉजिटिव जीरो आना चाहिए, दूसरे वाला नेगेटिव आना चाहिए, ठीक है? वो भी एक मेथड है. अनदर मेथड इज, देखो मेरा ये यहां से एक कम हो रहा है, यहां दो जा रहा है हर एक में. बोलो. यस सर. ठीक है. कैन आई से के 20 plus 20 तो ये 24 माइनस 2x कर दो, क्या आ गया ये? व्हाट इज 24 माइनस 2x? 20 माय लेंथ. नो साइड आ गई सर. व्हाट इज 24 माइनस 2x? ब्रेथ. यस सर. यस सर. बट द सम ऑफ दिस इज हाउ मच? 48 माइनस 4x. Bolo, sum of this. Yes, sir. Yes, sir. I will multiply it by 4x. Right? Bolo, hai na? Now, product of three numbers where sum is equal to 48. Sum of these three numbers is equal to? 48. This is the product of three numbers, no? Yes, sir. Yes, sir. Isme aur isme sirf 4 ka hi fark hai na?
सो जो भी ये प्रोडक्ट आएगा उसको 1/4 कर देंगे, मेरा वॉल्यूम आ जाएगा। यस सर। तो ये प्रोडक्ट मैक्सिमम कब होगा? प्रोडक्ट ऑफ थ्री नंबर्स इज मैक्सिमम हूज सम इज कांस्टेंट व्हेन ऑल आर इक्वल। इक्वल 16 16 16, द आंसर इज 16 × 16 × 4 1024। गॉट इट? यस सर। सो दिस इज हाउ यू कैन अंडरस्टैंड दिस टाइप ऑफ क्वेश्चंस, ठीक है? क्योंकि अगर थोड़ा सा यहाँ पे गड़बड़ हो जाता, यहाँ 26 हो जाता तो x फ्रैक्शन में भी आ सकता था, तो क्या करते हम? 26 − 2x × 4x हाउ मच इट गिव्स मी? 52। तो 52 / 3 हाउ मच इज x? x 52/3 आ गया, 17.33। तो दिस वैल्यू इज 52/3, सो 52/3 × 52/3 × 1/4 दैट इज माय वॉल्यूम, राइट? यस सर। अगर ये 27 होता, 27 27, तो ये हो जाता 54/3, राइट? Yes, 54 into 54 divided by 3 divided by 3 into 54 by 3 into 1 by 4 18 18 into 18 9 9 81 into 18 how much is that? ठीक हो गया? Yes, बोलो भाई। यस सर। सो अगर आप ये देखे, इफ लेंथ इज एल, सो व्हाट इज दिस? 2L/3 का क्यूब 1/4, राइट? यस सर। बोलो। फोर एक्स से मल्टीप्लाई करना है, ये कैसे पता चला था? अरे इक्वेट करना था ना, इसका सम कांस्टेंट करना है ना। So this is 2L³/27 is the answer. Sir, ये 54 मतलब 27 into 2 क्यों कर रहे हो आप? कैसे? जो ये आपने equals to 54 लिखा है ना? हाँ। वो मतलब 54 कहाँ से आया? सम है ना इनका 54। अच्छा। इन तीनों नंबरों का सम है 54। ठीक है सर। ठीक है। Sum of the numbers is 54, which I need to divide among three equal parts. तो divide by three हो गया। ठीक हो गया? ये कहीं किसी किताब में नहीं दिया हुआ है। अभी अभी बनाया ये मैंने। Last year सिर्फ यहीं तक करवाया था। आज चलो ये भी extra हो गया साथ में। ठीक हो गया? Yes sir। चलो जी। Done है। Video पे आ जाओ। 10 में से कितने कितने क्वेश्चन सही हुए बताओ फटाफट मेरे। वेरी गुड वेरी गुड। इसमें मैंने स्टैंडर्ड वाले क्वेश्चन, वो आपको आते हैं, वो मैंने कन्वर्ट नहीं करवाए आज, कि एक उसको बॉल को मेल्ट किया और वो फिर नई बॉल बना ली, उसमें वॉल्यूम इक्वेट करना है, ठीक है? दैट यू गाइज ऑल नो इट। ये सारे वो क्वेश्चन थे विच यू कैन एक्सपेक्ट इन कैट, एंड दिस यू कैन लेबल इट एज मस्ट डू क्वेश्चन, राइट? और सब, बट सब कॉन्सेप्ट बेसिक उठाए हैं हमने, कोई भी रट्टा मारू कॉन्सेप्ट नहीं उठाया मैंने इसमें। ठीक हो गया? ओके, बाय बाय। कोई सवाल, कोई प्रश्न है पूछ सकते हो।